वेलकम बैक टू आवर चैनल कार्स ट्यूब। इसमें मैं ऑडी है, ऑडी में मैं आपको बताना चाहता हूँ सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टिव मिसफायर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसमें स्टैंड में जो कि साउंड इतना है, सबसे पहले हम इसमें लगाते हैं स्कैनर और इसे करेंगे हम स्कैन। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आरपीएम ऊपर नीचे। ये इसे स्कैन करता हुआ अभी स्कैन हो रही है कार। ये स्कैन करता हुआ ये रीड फॉल्ट कोड, इतने सारे इसमें ये सिग्नल आते हुए। मेन फॉल्ट है इसमें P0012 और सिलेंडर, इनको हम इरेज करेंगे। नो फॉल्ट कोड। अभी स्टार्ट करेंगे गाड़ी को। सेम प्रॉब्लम, फिर दोबारा रीड फॉल्ट कोड, सेम फॉल्ट कोड P0012 गेम साउट पोजिशन सेंसर, गेम साउट सेंसर ओवर रिटाइटेड, टाइमिंग ओवर रिटाइटेड। अब जैसा कि अब इसे हमने स्कैन कर दिया है ये, और हम इसका खोलेंगे टाइमिंग। ये हम इसका गए यहाँ रैपिड कवर, ये है ऑडी A4 पेट्रोल इंजन ऑटो ट्रांसमिशन। ये हमने इसका रैपिड कवर खोल दिया। पीछे लगा हुआ ये हाइड्रोलिक टाइमिंग थोड़ी बहुत, ये टाइमिंग के निशान है इसके। गेम पे भी आपको ये देखने को मिलेगा। जैसा कि इसमें एक दांता में आउट मिल रहा है, तो हमें इसको पूरा खोलना पड़ेगा। टॉप घुमा है। ये एक बार चेक करते हुए अब हम इसका गेम जो है बाहर निकालेंगे। ये हमने गेम बाहर निकाली। लेकिन उस्ताद जी एक बात बताओ मेरे को, जैसे कि आउट है, इससे ये इसका हाइड्रोलिक कूलर है जो चैन को एडजस्ट करता है। घूमगी ना, इसे मैंने ये टाइमिंग इसका फिक्स करा, ये लगा दिया है। आई थोड़ी बहुत। ये आप गेम का दोनों मिला के ये निशान से जो है बेस मिलाएं। क्रैंक का आपको फ्रंट में निशान मिल जाएगा पुल्ली पे। टॉप घुमा है, यहाँ से आप टॉप करके भी चेक कर सकते हैं। टॉप करके भी क्रैंक का तो टाइमिंग मिला सकते हैं क्रैंक का। ये देखो उस्ताद की आवाज़ कम मारेंगे। बलवीर उस्ताद की आवाज़ कम मारेंगे।
किसको? तुम्हें पैसे के किस लिए? काम के लिए? किस चीज़ हाँ के लिए? पैसे दे देगा वो। पैसे वैसे मामले में नंबर तक ऐसे नहीं बोला। और किसी के साथ करते हो तो ये भी पता नहीं है। सेंसर है वो हमें सिग्नल बताता है कि टाइमिंग ओवर रिटाइटेड इसे हमने टाइमिंग बांध दिया है। इसे स्कैन करेंगे और लास्ट में ये फॉल्ट रह गया। 2 फॉल्ट इंजन के अंदर इसमें हैं।